हेलो फ्रेंड्स, जैसे कि हमने लास्ट वीडियो में देखा था कि मैंने फ्लिपकार्ट से सेल में LG का साउंड बार नेकलेस परचेज़ किया था और उसकी मैंने आपको अनबॉक्सिंग वीडियो दिखाई थी। तो फ्रेंड्स, बहुत सारे व्यूअर्स के हमारे पास कमेंट आए कि वो इसका साउंड आउटपुट जानना चाहते हैं। तो साउंड आउटपुट के लिए फ्रेंड्स, मैंने इसको एक नई HDMI जो कि eARC को सपोर्ट करती है उसे टीवी में कनेक्ट कर लिया है, जैसे कि आप देख सकते हैं। और हम इस समय डॉल्बी एटमॉस का साउंड टेस्ट करेंगे फ्रेंड्स। ये आप देख सकते हैं डॉल्बी एटमॉस डेमो साउंड क्लिप्स हैं। तो आइए फ्रेंड्स, हम इसको प्ले करके देखते हैं। स्टार्टिंग से देखते हैं और उसकी साउंड क्वालिटी देखते हैं। ये 100 तक जा सकती है साउंड और अब ये 31 पे है फ्रेंड्स। तो फ्रेंड्स, जैसे कि मैंने आपको अभी डॉल्बी एटमॉस का टेस्ट सुनाया, तो उसकी साउंड क्वालिटी बहुत ही अच्छी है। और अब मैं NCS से आपको उसकी साउंड क्वालिटी और टेस्ट करवाता हूँ एक म्यूज़िक प्ले करके। तो फ्रेंड्स, जैसे कि हमने देखा इसकी साउंड क्वालिटी बहुत ही अच्छी है। तो फ्रेंड्स, मैंने इस पे बहुत कंटेंट देखा नेटफ्लिक्स पे जो कि डॉल्बी एटमॉस में था, और बिलीव मी फ्रेंड्स, इसका डॉल्बी एटमॉस का जो साउंड क्वालिटी है वो बहुत ही अच्छी है फ्रेंड्स। और इसमें सबसे अच्छी बात है कि जो उसका वूफर है, वो जो बेस है वो लोअर बेस बहुत अच्छे से प्रोड्यूस करता है। और वो बेस ऐसा है जो आपके कानों को लगता नहीं है और डिस्टॉर्ट नहीं होता, चाहे आप कितने भी वॉल्यूम पे उसको सुने फ्रेंड्स। एंड नेक्स्ट चीज़ जो मुझे फ्रेंड्स, जो नेक्स्ट चीज़ मुझे इसकी सबसे अच्छी लगी वो ये कि जो इसका वूफर है वो वाइब्रेशंस प्रोड्यूस नहीं करता। इसका वूफर वाइब्रेशन लेस है, जो कि LG ने क्लेम किया और जो मैंने देखा भी है कि इसके वूफर में कोई भी वाइब्रेशंस नहीं है, जो कि हम लोकल वूफर्स में देखते हैं, आमतौर पे और वूफर्स में देखते हैं। इसके वूफर पे कोई भी वाइब्रेशन नहीं है, जो कि बहुत अच्छी चीज़ लगी मुझे। और थर्ड चीज़ ये कि इसके साउंड को आप ट्रेबल को या बेस को आप ये डाउन कर सकते हैं, इसके रिमोट से भी कर सकते हैं। और इसका एक खुद का ऐप है जो LG का आप ऐप स्टोर पे जाकर डाउनलोड कर सकते हैं, वहाँ से भी आप बेस को ज़्यादा या कम या ट्रेबल को ज़्यादा या कम कर सकते हैं। और हाँ फ्रेंड्स, एक चीज़ और मैं बताना चाहूँगा, जब आप इसके ट्रेबल को और बेस को एकदम हाई रखते हैं तब भी आपको छोटे से छोटा साउंड इफेक्ट और छोटे से छोटा डायलॉग बड़ा क्लियर कट सुनाई देता है, क्रिस्टल क्लियर सुनाई देता है। रिसेंटली अभी मैंने बाहुबली और KGF मूवी इसी पे देखी थी, जो कि प्राइम वीडियो पे और नेटफ्लिक्स पे थी। और विश्वास मानिए फ्रेंड्स, इट वाज ऑलमोस्ट लाइक अ सिनेमा हॉल टू मी। तो फ्रेंड्स, मैं आपको ईजिली रिकमेंड कर सकता हूँ ये सेल में परचेज़ करने के लिए। और अगर आप चाहते हैं, आपको ईजिली रिकमेंड कर सकता हूँ ये साउंड बार परचेज़ करने के लिए सेल पे, जो कि एक बहुत अच्छी डील होगी डॉल्बी एटमॉस सुनने के लिए। अगर आप और डिटेल्स जानना चाहते हैं या आपकी कोई और क्वेरी है तो प्लीज़ कमेंट सेक्शन में कमेंट्स कीजिए। और हाँ फ्रेंड्स, प्लीज़ आप इस वीडियो को लाइक कीजिए। अगर आप इस चैनल पर नए हैं तो प्लीज़ सब्सक्राइब कीजिए और प्लीज़ कमेंट कीजिए कि आप आगे क्या देखना चाहते हैं। थैंक यू फ्रेंड्स।